नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों। अब आपके गांव में, आपके शहर में उत्तम तकनीक से तैयार की गई ट्रैक्टर से चलित आटा चक्की एंड ऑयल स्पेलर लेकर आ गए हैं। तरक्की की नई राह, तेल पेराई और आटा पिसाई हुआ अब और भी आसान। किसान भाइयों के लिए बेहतरीन क्वालिटी की ट्रैक्टर से चलित आटा चक्की लेकर आ गए हैं। इसमें 20 इंची की आटा चक्की लगी हुई है और 28 पट्टी का ऑयल स्पेलर लगा हुआ है, जिसको आप किसी भी ट्रैक्टर से आसानी से चला सकते हैं। जब आपको चक्की चलाना है तब आपकी चक्की चल जाएगी, जब आपका स्पेलर चलाना हो तो आपका स्पेलर चल जाएगा।